मेकिंग बिल्डिंग अ कंपनी इज नॉट इजी। हाय गाइस, मैं विनोद रेड्डी हूँ, फाउंडर एंड सीईओ ऑफ एनी। आज मैं अपना जर्नी का पहला चैलेंज स्टार्ट करने वाला हूँ, जो कि है मेरा ब्रांड लिक्विड डिटर्जेंट। तो बेसिकली मार्केट में तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेरा वाला खास क्या है, आप लोग को मेरा यूएसपी अगले वीडियो में बताऊंगा। आज बस दिखा देता हूँ कि मैं आज के स्टेज पे मैं क्या। यहाँ पे अभी हम प्रोडक्शन वाले स्टेज पे हैं, जहाँ पे हमने लेबल का डिज़ाइन करना है। बॉटल हमारा सिलेक्टेड है, रॉ मटेरियल हमें मिल चुका है, अब बाकी है बस इसे ऑर्डर करना। अभी मेरे स्टार्टअप जर्नी पे इंटरेस्टेड हो तो मेक श्योर यू फॉलो मी।